हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है डेयरी व्लॉग में। मैं आज आपको दिखा रहा हूँ गन्ना घास। बहुत सारे बोलते हैं इसमें बूर होते हैं, बूर नहीं होते भाई इसमें। और इसकी हाइट 6 फीट से कम नहीं होती। और जो स्टॉक भूसा का नहीं कर सकते वो गन्ना घास ज़रूर खिलाए, जिससे जानवर दूध भी अधिक देते हैं और फेंट भी अच्छे आते हैं जानवर के। और जिस किसी भाई को गन्ना घास चाहिए वो हमसे आकर ले जा सकता है भाई। इसका कोई चार्ज नहीं लेंगे, हम निःशुल्क ही देंगे।